अस्सलाम वालेकुम ऑल फ्रेंड्स। सारे फ्रेंड्स पूछ रहे थे कि पैरेट की पेयरिंग लगाने को बता रहे थे। मैंने सोचा कि वीडियो बना ही दूँ। सबसे पहले आपने करना ये है कि एक छोटा केज लेना है जिसमें आप फीमेल छोड़ दें, और बड़े केज में जिसमें आपने ब्रीडिंग लेनी है उसमें मेल को छोड़ दें। 3 दिन ऐसे ही करें कि फीमेल मेल को देखें, सामने ही केज रखने हैं इनके ना, एक दूसरे को देखेंगे तो इनका इंशाल्लाह पेयर लग जाएगा। और कोई अगर और टिप्स चाहिए हो बर्ड्स के इंफॉर्मेशन के लिए तो तब भी मुझे कमेंट कर दें, मैं इंशाल्लाह ज़रूर वीडियो बना दूँगा। तब तक के लिए सब भाइयों को अल्लाह हाफिज़।